यहाँ पे पॉप टेस्ट को एक्टिविटी के माध्यम से सीखेंगे। इसके लिए हमने यहाँ पे ये जिंक मेटल लिया है और ये हमारे पास हाइड्रोक्लोरिक एसिड है। ये हमने यहाँ पे टेस्ट ट्यूब ली है। अब सबसे पहले हम इस टेस्ट ट्यूब में हाइड्रोक्लोरिक एसिड को लेंगे और अब इस हाइड्रोक्लोरिक एसिड में हम जिंक मेटल के एक पीस को डाल देंगे। बच्चों आप देखते हैं कि रिएक्शन स्टार्ट हो गई है, हाइड्रोजन गैस निकलनी शुरू हो गई है। अब हम इसके ऊपर एक टेस्ट ट्यूब को उल्टा करेंगे और इस हाइड्रोजन गैस को कलेक्ट करेंगे और इसके बाद एक जल्दी हुई माचिस हम इस टेस्ट ट्यूब के पास में लाएंगे तो आपको पॉप साउंड सुनाई देगा। एक बार फिर से इसे रिपीट करते हैं। तो हम फिर से हमने इस टेस्ट ट्यूब में हाइड्रोजन गैस को कलेक्ट किया और अब जलती हुई माचिस हम इसके पास में लाएंगे तो ये आपका पॉप साउंड है जिसे हम हाइड्रोजन गैस को चेक करने के लिए करते हैं। ओके।